सेकेंड हाफ शुरू होने वाला है या सेकेंड हाफ तक लिमिटेड टीम 1-0 की बढ़त पे है और मैच का जो गोल मूवमेंट हम लोग रिकॉर्ड नहीं किए हैं। और वाइट क्लॉथ की जर्सी में लिमिटेड मूवमेंट और राजा स्पोर्ट बरियातो और मांझी के नाम से खेल रही है। जो पीले कलर की जर्सी में है वो है राजा स्पोर्ट बरियातो जो और मांझी के नाम से खेल रही है। बड़ बतूर है तो इधर डिफेंस घायल हो चुके हैं। वो फॉरवर्ड के खिलाड़ी लिमिटेड के फॉरवर्ड के खिलाड़ी चोटिल हो गए हैं।
मैच देखेंगे क्या? বুঝি দেখ বুঝি খালি দেখ এই যে पैसा पैसा गेला गेला ना जाच जितू दिला पैसा ऊपर चढ़ गया जो मंत्री आ रहे ना चल गए बोले कि ना जरूर
बहुत ही खतरनाक बारिश होने की पूरा उम्मीद अब बूंदा बूंदू शुरू हो चुकी है। पूरा सिमडेगा वाला माहौल एकदम हो जाएगा जलमग्न। पानी में कैसे मैच खिला दिया। दोनों टीम राजी था तो खेलेंगे खेलेंगे बोला तो क्या करेगा। कहाँ से हो रहा है मैच? एगो बरियातू है और एगो मिक्स रांची का मिक्स है एगो में। बरियातू अंधेरा हो जाते हुए बादल बारिश के कारण मौसम ज़्यादा खराब करने की उम्मीद जताई जा रही है। क्या नाच मछरी मचुआ रुक इसमें
वाला में रेंज नहीं बढ़ता। छः मिनट एक्स्ट्रा टाइम आपको मिला है। बोलिए। हाँ हाँ 700 नहीं लिखल 700 रुपये दे दी। अच्छा 700 रुपये छाता रे ऊपर कर कोना में छाता ऊपर कर बॉल आउट हो गई। मारने वाला वही मारने का खड़ा। जब तक नहीं पकड़ा गोल की तब तक आप बस मार सकते हैं। छाता ऊपर कर रे।